के लिए जब मैं आज वीडियो बनाने के लिए छत पर गया और अपनी रिंग लाइट को देखा तो ये तो बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। पर मैंने इसको घर पर सही करने का फ़ैसला किया और खोलने के बाद मुझे पता चला कि इसके अंदर की सारी एलईडी तो जल चुकी हैं। तो फिर मैं बाज़ार गया और नई एलईडी लेके आया हूँ। ये आपको बाइक रिपेयर शॉप से जो एलईडी मिलती है वो मिल जाएंगी। 4 एलईडी हैं वाइट कलर की और 5 एलईडी गोल्डन कलर की, ताकि इसमें गोल्डन शेड भी आ सके। तो चलिए मैं इसको लगाता हूँ, रिपेयर करता हूँ, और तब तक आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। और जो रिपेयर होने के बाद ये फाइनल लुक आने वाली है वो बहुत ही कमाल होने वाली है। और ये हमारी एलईडी रिपेयर हो चुकी है और आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त लुक आई है। अगर आपने ये पूरी वीडियो देखनी है मेरे यूट्यूब के चैनल पर आपको इस तरह की पूरी वीडियो मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो कर दें लाइक।